अभी हम आ गए बकरे के गोश्त लेने। यहाँ से देखो, यहाँ पे कैसे बकरे को लेकर जाया जाता है दुकानों में सप्लाई के लिए। पूरा गाड़ी में लेकर आते हैं और ऐसे लेकर जाते हैं दुकान में बेचने के लिए। ऐसे पूरा खड़े बकरे, इसमें कम से कम 50 किलो का बकरा है ये।